Hello everyone, are you curious why do we get hiccups? I do. अब यहाँ पे इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी कर लें और शेयर भी कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी जरूर हिट कर लें ताकि जो न्यू आने वाली वीडियोस हैं वो आप लोगों को आसानी से मिलती रहें और आप लोग जो है अपना अच्छे से और बेहतर तरीके से ख्याल रख सकें। अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, हमें फेसबुक पे फॉलो करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, उसका जो लिंक है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अगर आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं, कुछ चीज़ पूछना चाहते हैं, कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर जो है अपनी जो राय है या अपना क्वेश्चन है वो ज़रूर कर सकते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक को। हमने सवाल ये किया था कि व्हाई डू वी गेट हिकअप्स, हमें जो है हिचकियां क्यों आती हैं। जब भी हम ज्यादा फूड ले लेते हैं, जब भी हम ज्यादा जो है खाना खा लेते हैं, हमारा पेट जो है भर जाता है, स्टमक जो है स्ट्रेच हो जाता है, या पानी बहुत ज्यादा पी लेते हैं, या हवा जो है खाने के दौरान या वैसे ही स्वॉलिंग के दौरान, या जो है बबल या चिंगम जो होती है वो चबाने के दौरान जब हम हवा जो है वो स्वॉलो कर लेते हैं बहुत ज्यादा, तो हमारे स्टमक के अंदर हवा भर जाती है, या खाना ज्यादा भरने से, या एक्साइटमेंट से बहुत ज्यादा, या जो है बहुत ज्यादा जो है परेशानी से, या बहुत ज्यादा जो है अगर आपका जो मूड है वो चेंज हो रहा है एकदम से तो उसकी वजह से, इमोशनल चेंजेस की वजह से, या आपका जो स्टमक है वो स्ट्रेच हो रहा है किसी भी वजह से, तो उससे क्या होता है कि आपका जो डायफ्राम है जो कि हमारे चेस्ट के, और डायफ्राम जो होता है वो हमारे चेस्ट को अलग करता है कहां से, एब्डोमेन से। यहाँ पे आपका डायफ्राम होता है आपके लंग्स के बिल्कुल नीचे, उसके बाद आपका जो एब्डोमेन है जो पेट का हिस्सा है वो शुरू हो जाता है। तो डायफ्राम का क्या काम होता है कि वो आपके चेस्ट को आपके जो है एब्डोमेन से, आपके पेट से अलग कर रहा होता है, और ये क्या करता है आपके जो लंग्स होते हैं उनको सपोर्ट कर रहा होता है। तो लंग्स इसके ऊपर होते हैं। तो डायफ्राम जो है वो बेसिकली इसका जो काम है, फंक्शन है, वो ये है कि वो आपका ब्रीदिंग मसल है। ठीक है, आपको जो ब्रीद इन ब्रीद आउट करने के अंदर जो है आपका हेल्प आउट करता है, आपके लंग्स को हेल्प आउट करता है। जब आप सांस अंदर लेते हैं तो आप जब एब्डोमिनल ब्रीथिंग करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है कि आपके जो लंग्स हैं उसको स्पेस प्रोवाइड करता है, डायफ्राम जो है नीचे की तरफ चला जाता है, और जब आप ब्रीद आउट करते हैं तो डायफ्राम ऊपर आ जाता है और लंग्स को जो है वो एक्सपेल करने के अंदर, एयर को बाहर निकालने के अंदर मदद कर रहा होता है। तो डायफ्राम का एक्चुअल के अंदर ये काम है। लेकिन डायफ्राम क्या होता है कि उस वक्त इरिटेट हो जाता है, या जो है अगर आप इमोशनली डिस्टर्ब हैं, या इमोशनली आप जो है बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं, या बहुत ज्यादा जो है सैड हैं, बहुत ज्यादा खुश हैं, कुछ भी आपका जो इमोशन है वो बहुत ज्यादा एकदम से चेंज हो रहा है, तो उससे क्या होता है कि आपका जो ब्रेन होता है उससे जो नर्व्स आ रही होती हैं जो डायफ्राम को जाती हैं, वहां पे क्या हो सकती है, कोई इरिटेशन हो सकती है, या एक्साइटमेंट की वजह से कोई जो है इरिटेशन की वजह से क्या हो सकता है कि डायफ्राम इरिटेट हो जाएगा। अब जब डायफ्राम इरिटेट होता है तो उसकी वजह से क्या होता है कि डायफ्राम जल्दी जल्दी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रहा होता है, जिसकी वजह से क्या होता है एयर इन और आउट जा रही होती है। ठीक है, जल्दी जल्दी आप ब्रीद इन ब्रीद आउट कर रहे होते हैं, और उस दौरान क्या होता है जो आपके वोकल कॉर्ड्स होते हैं आपके गले के अंदर वो क्या हो रहे हैं, जल्दी जल्दी से क्लोज और ओपन हो रहे होते हैं। या वो जब क्लोज होते हैं उस दौरान क्या होता है जब आप सांस अंदर लेते हैं और वो जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो क्लोज होते हैं, तो उसी वजह से क्या होता है कि आपको हिचकी आती है, और हिक की जो साउंड है वो आती है। जब आपको हिचकी आती है तो आप नोटिस करेंगे कि इंसान जो है वो इस तरह से करता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि पहले आपका सांस अंदर जाता है और उस दौरान ही फौरन से क्या होता है कि आपके जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो क्लोज होते हैं, शट डाउन होते हैं। तो उससे क्या होता है एक साउंड प्रोड्यूस होती है हिचकी की या हिकअप्स की। अब यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि बहुत सारे सवालों की तरह इस सवाल का भी जो जवाब है वो अभी तक इनकम्प्लीट है। अभी तक जो है कंप्लीट इसका आंसर नहीं मिला कि जो है इसकी जो प्रॉपर साइंस है वो क्या है, दूसरे नंबर पे इसकी जो प्रॉपर कॉजेज हैं वो क्या है, और जो है इसकी जो प्रॉपर जो हमारे पास ये स्टार्ट होता है, ये रिफ्लेक्स स्टार्ट होता है, या ये खुद ब खुद खत्म हो जाता है, खुद ब खुद स्टार्ट होता है, तो ये क्या चीज है, अभी तक इसके ऊपर जो है आंसर जो है कंप्लीट तौर पर अभी नहीं मिला। दूसरे जो है मिस्टीरियस सवालों की तरह ये भी जो है एक मिस्ट्री अभी तक अनसॉल्व है। तो ये जो है हमारे पास एक सिम्टम भी है। अगर ये जो है बहुत ज्यादा लंबे अरसे तक रहना शुरू हो जाता है, बहुत ज्यादा जो है आपको खत्म नहीं होता और 24 या 48 घंटों से ज्यादा परस्यू करता है, कंटिन्यू रहता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपको जो है कोई ना कोई पीछे इसकी कोई और कॉज हो सकती है। ठीक है, तो ये एक सिम्टम बन जाता है, अलामत बन जाती है किसी और जो है डिस्कम्फर्ट की, किसी और एबनॉर्मेलिटी की। तो इसको जो है फिर मेडिकल ट्रीटमेंट कराना होता है, मेडिकल डायग्नोस करवाना होता है। मेडिकली डायग्नोस किया जाता है कि ये जो बीमारी तो नहीं है, आया इसके पीछे कोई जो है कोई और वजह तो नहीं है, सीरियस कोई कॉज तो नहीं है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अपना अच्छे से ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।